हेलो बच्चों, आज हम करेंगे ए और ई साउंड में क्या फ़र्क है। कुछ बच्चों को ए और ई साउंड में बहुत कन्फ्यूज़न होती है, उनको पता नहीं चलता कि ए साउंड की आवाज़ आ रही है ई की। तो बेटा आज मैं आपको ये बताऊंगी कि ए साउंड को आपने कैसे बोलना है और ई साउंड को कैसे। जैसे हम ए साउंड के वर्ड बोलेंगे तो इसमें जब हम ए बोलेंगे तो हमारा माउथ ज़्यादा खुलेगा, ए और ई बोलेंगे तो थोड़ा सा माउथ खोलेंगे ए। तो वैसे इसके वर्ड भी हम ऐसे ही बोलेंगे, जैसे क ए ट, क्या बना कैट। और अगर हम ई साउंड बोलेंगे तो टी ई एन, पेन। थोड़ी सी आवाज़ आई है ना ई साउंड की, तो इसलिए हम इसमें ई लिखेंगे। और अगर ए की आवाज़ ज़्यादा आएगी तो हम ए लिखेंगे। जैसे कि हैट की स्पेलिंग है एच ए टी, हैट। पेन के लिखेंगे पी ई एन, पेन। आपने ये देखना है कि आपका माउथ ज़्यादा खुल रहा है कि छोटा। अगर ज़्यादा माउथ खोलोगे तो ए की आवाज़ आएगी, अगर थोड़ा सा खोलोगे तो ई की आवाज़ आएगी। अगर हम फैट की स्पेलिंग लिखेंगे तो फैट में ए की आवाज़ आ रही है, एफ ए टी, फैट। और बेड के स्पेलिंग लिखेंगे तो बी ई डी, बेड। देखा, अगर हमने स्लो से बोला तो वो ई की साउंड आ रही है, अगर हम थोड़ा ज़ोर से बोलेंगे और थोड़ा माउथ ज़्यादा खुलेगा तो ए की आवाज़ आ रही है। जैसे सी ए एन, क ए न, क्या बना कैन। और अगर रेड की स्पेलिंग लिखेंगे आर ई डी, रेड। मैन के एम ए एन, म ए न, मैन। डेन के डी ई एन, डेन।